नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी दोस्तों को मैं यह बताना चाहता हूँ कि मैं डेली वीडियोज़ अपलोड करता हूँ और उस वीडियो में आप सभी के लिए मोस्टली क्वेश्चंस डालता हूँ जो आपके सभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? पहले क्वेश्चन का आंसर है होमो सैपियंस। दूसरा क्वेश्चन है, मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? मेढक का वैज्ञानिक नाम है राना टिग्रिना। तीसरा क्वेश्चन है, बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है? बिल्ली का वैज्ञानिक नाम है फेलिस डोमेस्टिका। चौथा क्वेश्चन है, चूहा का वैज्ञानिक नाम क्या है? चूहा का वैज्ञानिक नाम है रेट्स। पांचवा क्वेश्चन है, छिपकली का वैज्ञानिक नाम क्या है? छिपकली का वैज्ञानिक नाम है लेकर्टिलिया। छठा क्वेश्चन है, कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? छठे क्वेश्चन का आंसर है कैनिस फेमिलियर्स। सातवां क्वेश्चन है, गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? गाय का वैज्ञानिक नाम है बोस इंडिकस। आठवां क्वेश्चन है, भैंस का वैज्ञानिक नाम क्या है? भैंस का वैज्ञानिक नाम है बुबालस बुबालिस। नवा क्वेश्चन है, बेल का वैज्ञानिक नाम क्या है? बेल का वैज्ञानिक नाम है बोस प्रिमिजीनियस टारस। 10वां क्वेश्चन है, बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या है? बकरी का वैज्ञानिक नाम है केप्टा हिटमस। 11वां क्वेश्चन है, भेड़ का वैज्ञानिक नाम क्या है? भेड़ का वैज्ञानिक नाम है ओविज अराइज। 12वां क्वेश्चन है, सुअर का वैज्ञानिक नाम क्या है? सुअर का वैज्ञानिक नाम है सुस्प्रोका डोमेस्टिका। 13वां क्वेश्चन है, शेर का वैज्ञानिक नाम क्या है? शेर का वैज्ञानिक नाम है पेंथ्रा लियो। 14वां क्वेश्चन है, बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है? बाघ का वैज्ञानिक नाम है पेंथ्रा टाइग्रिस। 15वां क्वेश्चन है, चीता का वैज्ञानिक नाम क्या है? चीता का वैज्ञानिक नाम है पेंथ्रा पार्डोस। 16वां क्वेश्चन है, भालू का वैज्ञानिक नाम क्या है? भालू का वैज्ञानिक नाम है उर्सुस मेटिटिमस कार्निवेरा। 17वां क्वेश्चन है, खरगोश का वैज्ञानिक नाम क्या है? खरगोश का वैज्ञानिक नाम है ओरिक्टोलेगस कोनिकुलस। 18वां क्वेश्चन है, हिरण का वैज्ञानिक नाम क्या है? हिरण का वैज्ञानिक नाम है सर्वस एलाफस। 19वां क्वेश्चन है, ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है? ऊंट का वैज्ञानिक नाम है कैमेलस डोमेडेरियस। 20वां क्वेश्चन है, लोमड़ी का वैज्ञानिक नाम क्या है? लोमड़ी का वैज्ञानिक नाम है कैनिडे। 21वां क्वेश्चन है, लंगूर का वैज्ञानिक नाम क्या है? लंगूर का वैज्ञानिक नाम है होमिनिडिया। 22वां है, बारहसिंगा का वैज्ञानिक नाम क्या है? बारहसिंगा का वैज्ञानिक नाम है रूसर्वस डुआ उसेली। 23वां क्वेश्चन है, मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है? मक्खी का वैज्ञानिक नाम है मास्का डोमेस्टिका। 24वां क्वेश्चन है, मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? मोर का वैज्ञानिक नाम है पेवो क्रिस्टटस। 25वां क्वेश्चन है, हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? हाथी का वैज्ञानिक नाम है एपिलास इंडिका। क्वेश्चन नंबर 25वां है, हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? हाथी का वैज्ञानिक नाम है एपिलास इंडिका। 26वां क्वेश्चन है, डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम क्या है? डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम है प्लेटिनिस्ट गेंगेटिका। 27वां क्वेश्चन है, घोड़ा का वैज्ञानिक नाम क्या है? घोड़ा का वैज्ञानिक नाम है इक्वस केबेलस। 28वां क्वेश्चन है, गधा का वैज्ञानिक नाम क्या है? गधा का वैज्ञानिक नाम है इक्विस असिनस। क्वेश्चन नंबर 29वां है, आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? आम का वैज्ञानिक नाम है मैग्नीफेरा इंडिका। 30वां क्वेश्चन है, अंगूर का वैज्ञानिक नाम क्या है? अंगूर का वैज्ञानिक नाम है वीटियस। 31वां क्वेश्चन है, संतरा का वैज्ञानिक नाम क्या है? संतरा का वैज्ञानिक नाम है साइट्स चिनेंसिस। क्वेश्चन नंबर 32वां है, नारियल का वैज्ञानिक नाम क्या है? नारियल का वैज्ञानिक नाम है कोको न्यूसीफेरा। 33वां क्वेश्चन है,
सेब का वैज्ञानिक नाम क्या है? सेब का वैज्ञानिक नाम है मेलस प्यूमिया या डोमेस्टिका। 34वां क्वेश्चन है, अनानास का वैज्ञानिक नाम क्या है? अनानास का वैज्ञानिक नाम है आननास कोमोजस। 35वां क्वेश्चन है, पपीता का वैज्ञानिक नाम क्या है? पपीता का वैज्ञानिक नाम है केरिका पपीता। 36वां क्वेश्चन है, नाशपाती का वैज्ञानिक नाम क्या है? नाशपाती का वैज्ञानिक नाम है पायरस क्यूमिनिस। 37वां क्वेश्चन है, केला का वैज्ञानिक नाम क्या है? केला का वैज्ञानिक नाम है म्यूजा पेराडिसी एका। 38वां क्वेश्चन है, लीची का वैज्ञानिक नाम क्या है? लीची का वैज्ञानिक नाम है लीची चीनीसिस। 39वां क्वेश्चन है, इमली का वैज्ञानिक नाम क्या है? इमली का वैज्ञानिक नाम है तामार इंडस इंडिका। 40वां क्वेश्चन है, खीरा का वैज्ञानिक नाम क्या है? खीरा का वैज्ञानिक नाम है कुसुमिस सेटिवस। 41वां क्वेश्चन है, बेर का वैज्ञानिक नाम क्या है? बेर का वैज्ञानिक नाम है जिजीफस मोरितियाना। 42वां क्वेश्चन है, चुकंदर का वैज्ञानिक नाम क्या है? चुकंदर का वैज्ञानिक नाम है बीटा वाल्गारिस। 43वां क्वेश्चन है, जामुन का वैज्ञानिक नाम क्या है? जामुन का वैज्ञानिक नाम है साइजियम क्यूमिनी। साइजियम क्यूमिनी है। 44वां क्वेश्चन है, गन्ना का वैज्ञानिक नाम क्या है? गन्ना का वैज्ञानिक नाम है सुग्रेंस ओफिसिनेरम। 45वां क्वेश्चन है, मक्का का वैज्ञानिक नाम क्या है? मक्का का वैज्ञानिक नाम है जिया मेज। 46वां क्वेश्चन है, बाजरा का वैज्ञानिक नाम क्या है? बाजरा का वैज्ञानिक नाम है पेनिसिटम अमेरिकोनम। 47वां क्वेश्चन है, धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? धान का वैज्ञानिक नाम है ओरिजया सेटिवाट। 48वां क्वेश्चन है, गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? गेहूं का वैज्ञानिक नाम है ट्रिक्टिकम एस्ट्रीवियम। ट्रिक्टिकम एस्ट्रीवियम है। 49वां क्वेश्चन है, कपास का वैज्ञानिक नाम क्या है? गैसीपियम। 50वां क्वेश्चन है, सरसों का वैज्ञानिक नाम क्या है? सरसों का वैज्ञानिक नाम है ब्रेसिका कंपेस्टरीज। 51वां क्वेश्चन है, कॉफ़ी का वैज्ञानिक नाम क्या है? कॉफ़ी का वैज्ञानिक नाम है कॉफ़िया अरेबिका। कॉफ़िया अरेबिका है। 52वां क्वेश्चन है, चाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? चाय का वैज्ञानिक नाम है थिया साइनेनिसस। 53वां क्वेश्चन है, तुलसी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तुलसी का वैज्ञानिक नाम है ऑक्सीमेंट टेन्यूफ्लोरम। 54वां क्वेश्चन है, एलोवेरा का वैज्ञानिक नाम क्या है? एलोवेरा का वैज्ञानिक नाम है एलोवेरा। 55वां क्वेश्चन है, अफीम का वैज्ञानिक नाम क्या है? अफीम का वैज्ञानिक नाम है पपुवर सोमनीफेरुम। 56वां क्वेश्चन है, काजू का वैज्ञानिक नाम क्या है? काजू का वैज्ञानिक नाम है एनाकार्डियम अरोमेटिकम। अरोमेटिकम। 57वां क्वेश्चन है, बादाम का वैज्ञानिक नाम क्या है? बादाम का वैज्ञानिक नाम है प्रूनस अर्मेनिका। 58वां क्वेश्चन है, मूंगफली का वैज्ञानिक नाम क्या है? मूंगफली का वैज्ञानिक नाम है एरेकिस हाइजोपिया। 59वां क्वेश्चन है, लाल मिर्च का वैज्ञानिक नाम क्या है? लाल मिर्च का वैज्ञानिक नाम है कैप्सियम एनुअम। 60वां क्वेश्चन है, काली मिर्च का वैज्ञानिक नाम क्या है? काली मिर्च का वैज्ञानिक नाम है पाइपर नाइग्रम। 61वां क्वेश्चन है, केसर का वैज्ञानिक नाम क्या है? केसर का वैज्ञानिक नाम है क्रोकस सेटिवियस। 62वां क्वेश्चन है, सौंफ या फेनल का वैज्ञानिक नाम क्या है? सौंफ या फेनल का वैज्ञानिक नाम है फिनिकुलम वल्गेरे। 63वां क्वेश्चन है, जीरा का वैज्ञानिक नाम क्या है? जीरा का वैज्ञानिक नाम है क्यूमिनियम सीमिनियम। 64वां क्वेश्चन है, हल्दी का वैज्ञानिक नाम क्या है? हल्दी का वैज्ञानिक नाम है कुरकुमा लौंगा। 65वां क्वेश्चन है, नींबू का वैज्ञानिक नाम क्या है? नींबू का वैज्ञानिक नाम है साइट्रस लिम्बोन। 66वां क्वेश्चन है, आंवला का वैज्ञानिक नाम क्या है? आंवला का वैज्ञानिक नाम है फिलेंथस एम्बिलिका।
67वां क्वेश्चन है धनिया का वैज्ञानिक नाम क्या है। धनिया का वैज्ञानिक नाम है कोरिएंडम सटिवोम। 68वां क्वेश्चन है टमाटर का वैज्ञानिक नाम क्या है। टमाटर का वैज्ञानिक नाम है लाइकोप्रेसिकन एस्कुलेंटम। 69वां क्वेश्चन है पालक का वैज्ञानिक नाम क्या है। पालक का वैज्ञानिक नाम है स्पिनिया ओलेरसाई ए। 70वां क्वेश्चन है बैंगन का वैज्ञानिक नाम क्या है। बैंगन का वैज्ञानिक नाम है एकोनिटियम हेट्रोफिलम। 71वां क्वेश्चन है फूल गोभी का वैज्ञानिक नाम क्या है। फूल गोभी का वैज्ञानिक नाम है ब्रासिका ओलिरेशिया। 72वां क्वेश्चन है अदरक का वैज्ञानिक नाम क्या है। अदरक का वैज्ञानिक नाम है जिजीबर ऑफिसिनेल। 73वां क्वेश्चन है लहसुन का वैज्ञानिक नाम क्या है। लहसुन का वैज्ञानिक नाम है एलियम सेराइवन सेराइवन। 74वां क्वेश्चन है गाजर का वैज्ञानिक नाम क्या है। गाजर का वैज्ञानिक नाम है डाकस केरोटा। 75वां क्वेश्चन है मूली का वैज्ञानिक नाम क्या है। मूली का वैज्ञानिक नाम है रेफेनस सेटाइविस। ओके दोस्तों, ऐसे मोस्टली क्वेश्चंस के वीडियो मैं रोज़ लेकर आता हूँ। ऐसे क्वेश्चंस और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में उस बेल आइकन को दबा दीजिए। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए।